So hi friends, today I will show you the new gold play button and silver play button that is produced by YouTube. If you have not seen the new one, so be with us. तो ये रहा आपके सामने पुराना टाइप का प्ले बटन जो आपको 1 मिलियन सब्सक्राइबर या 1 लाख सब्सक्राइबर के बाद मिलता था। 1 लाख के बाद तो आपको सिल्वर मिलता था, ये गोल्ड वाला है। तो स्विच करते न्यू में। सो ये है न्यू वाला प्ले बटन। यहाँ पे मैं गोल्ड प्ले बटन ही दिखा रहा हूँ। तो ये आपको ऐसे प्लाईवुड का ऐसे आपको फ्रेम मिल जाता है और ऊपर एल्युमिनियम लगा हुआ है, अंदर पॉलिश्ड है और अंदर एक वुड पीस पॉप कर जो पॉपिंग वुड पीस है वो भी प्ले बटन के अंदर ही है। और ये रहा और एक व्यू प्ले बटन का ही। तो ऐसा आपको एक अंदर का ऐसे फ्रेम मिल जाता है और बहुत अच्छा एक एल्युमिनियम पॉलिश्ड आपको बॉडी मिल जाता है। तो दोस्तों मज़ा लीजिए इस प्ले बटन के और व्यूज़ का। देखते हैं। दोस्तों ये था आज का वीडियो। तो मैं ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए इस वीडियो को अगर पसंद आया हो तो। थैंक यू दोस्तों।